होम्योपैथी इज़ वेरी गुड फॉर एलर्जिक राइनाइटिस। अगर आपको बार बार छींकें आती हो, आप छींकों से परेशान हो गए हो, आँख में से पानी निकलता है, नाक में से वाटरी डिस्चार्ज आता है, तो आप तुरंत एलियम सेपा लीजिए। एलियम सेपा 30 दो बूंद दिन में 3 बार। होम्योपैथी इज़ वेरी गुड फॉर एलर्जिक राइनाइटिस। अगर आपको बार बार छींकें आती हो, आप छींकों से परेशान हो गए हो, आँख में से पानी निकलता है, नाक में से वाटरी डिस्चार्ज आता है, तो आप तुरंत एलियम सेपा लीजिए। एलियम सेपा 30 दो बूंद दिन में 3 बार।